दोस्तों वैसे तो चीख सभी को आती है, लेकिन फिर भी कई लोग चीख को जबरदस्ती रोकने की कोशिश करते हैं। पर क्या आप जानते हो कि चीख को जबरदस्ती रोकना हमारे शरीर के लिए कितना खतरनाक साबित हो सकता है? तो आइए हम आपका ज्ञान बढ़ाते हैं। आप हमारे लाइक व सब्सक्राइब बढ़ा दीजिए। तो दरअसल नाक में इन्फेक्शन और डस्ट जाने की वजह से चीखें आती है, और जब भी कोई चीख को रोकने की कोशिश करता है तो चीख का दबाव हमारे गले की नस व कान के पर्दे फाड़ सकता है, और इसका असर हमारे दिमाग पर भी पड़ता है। कुछ रेयर केसेस में चीख को रोकने की वजह से दिल का दौरा भी आ सकता है, इसीलिए चीख को कभी नहीं रोकना चाहिए।